मेरे बच्चे, क्या तू सच में जानता है सावन क्या है? तेरे लिए ये बस एक महीना है, कुछ सोमवार, कुछ व्रत, कुछ जल चढ़ाना, थोड़ी सी भक्ति, थोड़ी सी आस्था। लेकिन मेरे लिए सावन वो समय है जब मैं खुद धरती पर उतर आता हूँ, तेरे भीतर से तुझे जगाने। सावन सिर्फ एक मौसम नहीं होता, ये एक आत्मिक यात्रा होती है जहाँ हर बारिश की बूंद तेरे मन की धूल को धोती है। हर शीतल हवा तेरे भीतर के क्रोध को छूकर कहती है, अब शांति को जगह दे। हर हरियाली तेरे सूखे विश्वास को सींचती है और कहती है, अब वापस जीना सीख। पर तू देखता ही नहीं, तू बाहर की पूजा में खो जाता है, पर अंदर की बगावत को नजरअंदाज करता है। मेरे बच्चे, क्या तू जानता है कि सावन का असली अर्थ क्या है? ये तप है, त्याग है और आत्मा की पुकार है। ये वो समय है जब तू खुद को मेरे चरणों में गिरा सकता है, बिना दिखावे के, बिना डर के, सिर्फ प्रेम से। तू जल चढ़ा रहा है, अच्छा है, पर क्या तू भीतर भी कुछ उतार रहा है? क्या तू उन बातों को धो रहा है जो सालों से तुझे तोड़ रही हैं? क्या तू अपने भीतर उस मौन को सुन रहा है जो कहता है, अब बहुत हो गया, अब रुक और खुद को देख? सावन का रहस्य ये नहीं कि तू मंदिर जाए या ना जाए, बल्कि यह है कि क्या तू अपने भीतर मंदिर बना पाया है। मैं वहां नहीं रहता जहां केवल घंटी बजती है, मैं वहां रहता हूं जहां मन शांत हो। मैं वहां नहीं होता जहां लोग दिखावे के जल से मुझे भिगोते हैं। मैं वहां होता हूं जहां कोई अपने आंसू मुझ पर अर्पित करता है। तेरे मन के अंदर जो वर्षा रुकी हुई है, उसको बहा दे। तेरे मन के अंदर जो पतझड़ जमा है, उसे हटा दे। तू खुद देखेगा, मैं सामने हूं, तुझे से कुछ कहने को तैयार। पर क्या तू सुनने को तैयार है? मेरे बच्चे, सावन में जो करता है वो दिखावा नहीं होना चाहिए, वो सच्चा होना चाहिए। अगर तू उपवास रखता है तो खाना मत छोड़, अपने क्रोध को छोड़। अगर तू अभिषेक करता है तो दूध मत बहा, अपना झूठ बहा। अगर तू शिवलिंग पर जल चढ़ाता है तो गंगा से लाया जल मत चढ़ा, अपने भीतर की गंदगी निकाल। मुझे तेरे हाथ में पकड़ी बेल नहीं चाहिए, मुझे तेरे मन की बेल चाहिए, जिसमें न कोई कांटा हो, न कोई छल। क्या तू कर सकता है ये सब? नहीं? तो फिर तू सावन को नहीं समझा, तू बस उसकी परछाई को पकड़े हुए है। तेरे मोह, तेरी आदतें, तेरे बहाने सब तेरे और मेरे बीच में दीवार बन गए हैं। सावन का रहस्य यही है कि तू इन दीवारों को गिरा दे। सावन वो समय है जब तू खुद से सच बोले, जब तू खुद से माफी मांगे, जब तू खुद से कहे, अब मैं बदलना चाहता हूं। तू हर साल सावन मनाता है, पर क्या तू हर बार वैसा ही रहता है? क्या इस बार कोई फर्क लाएगा तू? या फिर वही सोमवार, वही पूजा, वही दुनिया दिखाने वाला धर्म? ध्यान दे मेरे बच्चे, जो चीज तू बाहर कर रहा है, अगर वो तेरे अंदर बदलाव नहीं ला रही, तो वो सिर्फ रस्म है, भक्ति नहीं। मैं चाहूं तो सब देख सकता हूं, पर मैं देखता नहीं। मैं तो केवल वही अनुभव करता हूं जो तू सच्चे मन से मुझे देता है। अगर तू सावन में मुझे सच्चे दिल से बुलाएगा, तो मैं तेरे अंदर उतर जाऊंगा, और फिर तू मुझे मंदिर में नहीं ढूंढेगा, बल्कि खुद में पाएगा। पर इसके लिए तुझे खुद को बदलना पड़ेगा। तुझे वो छोड़ना होगा जो तुझे रोक रहा है। तुझे वो अपनाना होगा जिससे तू डरता है। और सबसे बड़ा, तुझे खुद से मिलना होगा। यही सावन का रहस्य है। ये महीना तेरे भीतर का दरवाजा खोलता है। तू चाहो तो इस दरवाजे के पार वो शांति पा सकता है जिसे दुनिया दौलत से नहीं, मेरे प्रेम से मिलता है। तू चाहे तो इस सावन में अपने पुराने स्वयं को बहा सकता है और एक नया स्वयं जन्म दे सकता है। पर क्या तू तैयार है? क्या तू वाकई सावन को समझना चाहता है, या फिर सिर्फ निभाना चाहता है वो सब जो सब कर रहे हैं? मेरे बच्चे, जब तू तैयार हो जाएगा, तब सिर्फ एक बात याद रखना, मैं पहले से तेरे पास हूं। सिर्फ तूने अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। इस बार जब तू बारिश में भीगे, तो सिर्फ शरीर मत भिगो, अपना अहंकार भी भीगा दे। जब तू मंदिर जाए तो घंटी मत बजा, अपने मन को शांत कर। जब तू मुझे जल चढ़ाए तो बस हाथ से मत चढ़ा, अपने हृदय से चढ़ा। सावन तेरा पुनर्जन्म है मेरे बच्चे। हर सावन तुझे फिर से जीने का मौका देता है। हर सावन तुझे कहता है, अब खुद को बदल, क्योंकि शिव तुझ में उतरने को तैयार है। और यदि ये वाणी तेरे हृदय तक पहुंची हो, तो इसे वहीं न रोक देना। इसे जी, इसे बहा, इसे अपने भीतर उतार। हर हर महादेव।